का मजा देखा। तमाम जगहों को लेवल किया जा रहा है यानी देखें ये स्मूथ किया जा रहा है आगे आपको नजर आ रही है पहाड़ी टीले जहां से आपकी गाड़ी दाखिल होगी और यहां पर शायद कुछ टूर चार्जेस वगैरह होंगे तो चौड़ाई देखें माशा इसको क्योंकि चौड़ा रखना है तीन लेन इस तरफ होगी तीन लेन इस तरफ होगी आमदोरफ़ आम के लिए असलम नाजीन पाकिस्तान के साथ में हूँ तनवीर आप बहुत ज़्यादा आपकी जानब से रिक्वेस्ट आ रही थी कि ये बताया जाए कि मलिर एक्सप्रेस वे का क्या बनेगा कब से ये मनसूबा शुरू हुआ है कितना वक्त लगेगा तो आज हम तमाम तरफ तफसीत देने लगे हैं क्योंकि ये कराची वालों के लिए एक बहुत बड़ी नियमत बनने जा रहा है एक बहुत बड़ा मसला जो कराची वालों के लिए ट्रैफिक का मसला है वो हल होने जा रहा है क्योंकि आप कईम से कायदाबाद पहुँचेंगे सिर्फ दस मिनट में और कादाबाद से आगे, आगे आप जाएँ अगर काठौड़ तक तो यानी कैमाबाद से बीस मिनट में आप पहुँच जाओगे आसानी के साथ तो कईम से हम आपको लम्हा लम्हा रिपोर्टिंग करते जाएंगे आगे की जानी बढ़ेंगे कहाँ तक ये काम लेवल ज़मीन लेवल हो चुकी है और कितना काम मजीद बाकी है और इसमें आप कौन कौन सी हर्डल्स हैं उनको हटाया जा रहा है कहाँ कहाँ पर इंटरचेंज बनाए जा रहे हैं तकरीबन जो हमारी ताद के मुताबिक आठ इंटरचेंज बनाए जा रहे हैं यानी जहाँ से आप इंटर और एग्ज़िट कर सकते हैं तो बहुत ही अच्छा प्रोजेक्ट बनने वाला है कराची वालों का जो सबसे बड़ा मसला है क्योंकि अगर आप कई बार से जाओ ना कभी शारा फैसल से होते हुए आपको गुलशन इकबाल आशिद मिनाज या दीगर इलाकों से होते हुए जाना पड़ता है तो अगर आप यहाँ से जाओगे बीस मिनट में आसानी के साथ मोटरवे पे पहुंच जाओगे और उसके बाद जो आसानी होगी फिर बल्ले बल्ले हो जाएगी कराची वालों की तो हम वीडियो शुरू कर रहे हैं हमारे साथ रहिएगा कह रहा था आपको फटाफट अच्छा भाई पहले मरले में आज जो ज़मीन है उसको लेवल किया जा रहा है क्योंकि अगर आप मली नदी को कभी देखोगे ना ऊपर से तो आपको पता चलेगा कि काफ़ी सारे रेत के टीले हैं इसी तरीके से यहाँ पर जो कराची का अच्छा खासा कचरा खास ख़ासतौर पर ज़िला कोरंगी का तमाम कचरा लाकर यहाँ पर फेंक दिया जाता है उसकी वजह से यहाँ पर बहुत ज़्यादा गंदेगी गलाजत भी हो गई थी तो उसको भी साफ़ किया गया है इसी तरीके से जहाँ पर कुछ जगहों पर रेत के टीले हैं जिनको हटाया जा रहा है पहाड़ी है छोटी छोटी उनको काटा जा रहा है ताकि जब यहाँ से ये ट्रैक जा सके बड़ा स्मूथ जाए और और पहले मरले में तो सिर्फ ज़मीन लेवल करें और दूसरे मरले में यहाँ पर भराई होगी इस तरह यहाँ पर कंक्रीट का जाल बिछाया जाएगा यानी पत्थर डालेंगे देखिए ये ये, ये रोड बनाने के लिए जहाँ जहाँ से इनको पहाड़ थे या कुछ मट्टी के टीले थे उनको काटा इन्होंने देखे माशा ज़बरदस्त किस्म का इन्होंने लेवल कर दिया रोड ये देखिए पूरा इधर अच्छा जी देखिए 24 दिसंबर को इसका मलिर एक्सप्रेस वे का इफ्त किया था बिलावल भटू रदारी ने और अभी बहुत तेज़ी के साथ काम किया जा रहा है आपको मेरे अकाबे जो नज़र आ रहा है ये है जाम सादक ब्रिज जो को कोबाद से यानी क्यूम आबाद वहाँ पर है कियाबाद से जो इंडस्ट्रियल इं, जो इंडस्ट्रियल एरिया को जोड़ता है वो जाम सादक पुल है और यहाँ पर भी खैर बहुत ज़्यादा ट्रैफिक जाम होता है मगर इसके पीछे भी एक और पुल है वो है करंगी क्रॉसिंग जहाँ से ये इसका आगाज़ हो रहा है वहाँ से आप चढ़ोगे आराम से और बड़ी मज़े के साथ आप कयूम से शाहफ़र कॉलोनी मलिर कायदाबाद से होते हुए काठौड़ तक जाओगे और 20 से 25 मिनट में आप यानी जब आप गाड़ी आपकी दौड़ रही होगी 120 की स्पीड से 100 की स्पीड से तो आराम से आप पहुंचोगे काठोर से भी आगे 20 से 25 मिनट में यानी और बहुत अच्छा सफ़र होने वाला है बहुत आसान हो जाएगा सफ़र जिसकी वजह से लुनार्फ लोगों का टाइम बचेगा बल्कि पेट्रोल बचेगा और जो कराची वाले हैं उनको बहुत बड़ी तादाद भेरे टाउन भी जाती है तो बेरे टाउन जाने वालों को बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा हम बाबर भाई से भी पूछेंगे क्योंकि वो भी हमारे साथ आए हुए कवरेज करने के लिए और बाबर भाई का एक ये भी है कि बाबर भाई भेरिया टाउन बहुत तवाुर के साथ जाते हैं तो उनसे पूछेंगे कि उनको भेरिया टाउन पहुँचने में कितना वक्त लगता है और अगर ये बन जाएगा इससे उनको कितना फ़ायदा होगा तो वो आपको बताएंगे कि क्योंकि उनका ट्रैवल बहुत ज़्यादा होता है उस जानब और ये आपको पता चलेगा कि, कि कितनी बड़ी नेमत बनने वाली है कराची वालों के लिए कई बात से अगर जब आप आओगे तो यहाँ से आप आपकी गाड़ी उतरेगी और यहाँ पर शायद टूल वगैरह होगा जो चार्ज लेंगे और यहाँ से फिर आप अपनी गाड़ी दौड़ाते हुए आगे की जाने पड़ेंगे अच्छा भाई आठ इंटरचेंज है यानी छह लेन तो है यहाँ पर मगर आठ इंटरचेंज है यानी कहीं हुआ से मेरा जो दूसरा में बताया गया है कि शाफेसल कॉलोनी का मकाम कायदाबाद कायदाबाद से भी आगे जाकर इंटरचेंज बनेंगे तो आठ जगहों पर आप गाड़ी अपनी चढ़ा सकते हैं और बाहर एग्जिट कर सकते हैं एग्जिट जगहों पर है कराची से बहुत के साथ टाउन जाते हैं जी तो कितना टाइम बचेगा एक आम आदमी का क्योंकि आप ट्रैवलिंग करते रहते हैं के साथ भाई आराम से आपका आधा अगर आप बहरिया टाउन की बात कर रहे हैं तो आपका आधा घंटा तो मतलब बड़े आराम से बड़े आराम से बच जाएगा मतलब आधा घंटे से पैंतीस मिनट तो आपके कहीं नहीं गए जो आपके बड़े आराम से और अगर रश टाइम है तो तकरीबन आपका पौना घंटा बचेगा बड़े आराम से जिस रोड की वजह से और जिस तरह हम लोग बहुत शाम के टाइम रश हो जाता है तो हम बहरिया जाता है जाते डेढ़ घंटा भी लग जाता है लेकिन इस इस रोड की वजह से आप पच्चीस मिनट के अंदर जो है आप लोग काठोर पहुंच जाएंगे जाए तो ये बड़ी, मतलब एक पूरे पाकिस्तान के लिए और ये देखें आप इनको देखें भागना है साथ लेकिन इनसे इसको गाड़ी बैठना है अब ये इससे आप पूछे ये भागता जा रहा है साथ उसको गाड़ी में बैठना है कोई पति नहीं बैठना में इसको लेकिन भागेगा साथ ये तो ये वही वाली बात है जब कोई एक्सीडेंट हो जाता है ना बहुत सारे लोग खड़े हो जाते हैं हेल्प एक भी नहीं करता खड़े सारे हो जाते हैं आके तो खैर हम दूसरे टॉपिक की तरफ चलेंगे वापस आते हैं टॉपिक के ऊपर भाई तो आ, दोस्तों ये थी हमारा मलिर एक्सप्रेस वे की आ, एक आ, रिव्यू हमारी तरफ से जो हमने अपडेट आप लोगों को देनी थी और अभी यहाँ पे थोड़ा सा काम भी चल रहा है वो भी आपको अगर हम जाते जाते दिखा देंगे अच्छा हम कैम आबाद से यहाँ तक आएँ सड़क बहुत लेवल हो चुकी है बहुत स्मूथली गाड़ी चल रही थी और कहीं पर भी ऐसा नहीं हुआ है गाड़ी हिचकोले खा रही है मगर अभी कच्चा रास्ता है क्योंकि इस पर अभी पत्थर डलेंगे फिर सड़क तमीर होगी तो फिर तो बल्ले बल्ले हो जानी है यहाँ से जब गाड़ी गुजरेगी अभी आपको पीछे हैवी ट्रॉल नजर आ रहे हैं इन मशीनों की मदद से यहाँ पर खुदाई का काम लेवलिंग का काम किया जा रहा है ये साइट है तो हम थोड़ा ताखिर से पहुँचे हैं क्योंकि इस वक्त शाम पाँच बजे के बाद काम बंद हो जाता है क्योंकि रात का औकात में ये जगह थोड़ी महफूज नहीं होती लेकिन यहाँ पर एक दफ्तर बन चुका है यह ये देखें यहाँ पर साइट पर दफ्तर बन चुका है और यहाँ पर लोग आके बैठते हैं पूरा प्रॉपर जो इंजीनियर्स हैं यहाँ पर अपनी आप जो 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 इंजीनियर्स है सारा यहाँ काम कर रहे हैं और यहाँ पर अब यहाँ से मट्टी उठाते हैं या मट्टी को बराबर करना होता है ये तमाम जगह खड़े रहते हैं देखें जी ये इंजीनियर्स का दफ्तर है जी अच्छा भाई हम कईमहबाद से यहाँ तक पहुँच चुके हैं और रास्ता बड़ा ही स्मूथ रहा है यानी करंगी कॉसवे यानी करंगी कॉसवे पर आपको ट्रैफिक नजर आ रही जाते हुए तीस किलोमीटर में से सत्रह किलोमीटर तक ये ज़मीन लेवल हो चुकी है कुछ जगहों पर बात है सिक्योरिटी के मसाइल होते हैं जहाँ से पी की छावनी है इसी तरीके से बेस है पी का बेस है वहाँ पर कुछ सिक्योरिटी के इशूज़ है तो उनको सिक्योरिटी मसाइल क्लियर करने के बाद मज़ीदी तेज़ी आ जाएगी क्योंकि साल दो हज़ार बीस में इसका पता हुआ था और कई महीनों तक तो इस पर काम ही नहीं हुआ मगर गुजत चार से छः महीने में बहुत तेज़ी की दिखाई है यहाँ पर सिंध हुकूमत ने सबाई हुकूमत ने और एक बहुत अच्छा तोहफा दिया है सिंध हुकूमत ने कराची वालों को और एक अच्छा लगता है कि जब कभी भी इस तरह के मंसूबे बनते हैं तो शहर में डेवलपमेंट होती है तो हमें भी खुशी होती है और आपको तो भी खुशी होगी क्योंकि जब कभी आपने जो जाने वाले लोग हैं वो तो बहुत परेशान होते हैं ना यानी कह लें कि जिस तरह लियारी एक्सप्रेस है ना कि बिल्कुल उसी तरीके का मनसूबा यानी आप सुराब रोड से अपनी गाड़ी में बैठे चढ़े और आप माड़ीपुर टावर तक पंद्रह से बीस मिनट में पहुँच जाते हैं तो यहाँ पर भी आप 20 से 25 मिनट में कैम से काठोड़ तक पहुंच जाएंगे उसके बाद जहां आपने बैरिया टाउन जाना है सुपर हाईवे से हैदराबाद जाना है पंजाब जाना है जहां जाना जाए लेकिन टाइम बहुत बचेगा आपका क्योंकि कराची का जो ट्रैफिक है ना बहंगम वो आपको इतना थका देता है कि अगर आप सुपर हाईवे तक पहुँचते हैं और काठोड़ तक तो आप थक चुके होते हैं मगर ये जो अच्छी बात है कि गाड़ी स्मूथ चलेगी पेट्रोल कम पिएगी पैसे बचेंगे पैसे बचेंगे तो घर वालों पर खर्च करेंगे घर वालों पर खर्च करेंगे तो घर वाले खुश होंगे तो उम्मीद के साथ इस वीडियो का एफराम करते हैं इन शाला फिर आपसे कहीं और मुलाकात होगी कि कि किसी और जगह की अपडेट देंगे खाना हो सकता है या किसी और जगह की रिपोर्टिंग हो सकती है तो फिर अपना ख्याल रखिएगा मैक्सिमम शेयर कीजिएगा ताकि लोगों को पता चल सके कि कराची में कितने ज़बरदस्त किस्म के काम हो रहे हैं डेवलपमेंट के और ये लियारी एक्सप्रेस के बाद जो खास तौर पर क्योंकि लियारी एक्सप्रेस वे एक गुलशन इकबाल गुलशन इकबाल इसी तरीके के जतराफ़ के लोग हैं जहाँ जहाँ से वो गुजर रही है वहाँ के लोग फ़ायदा उठा सकते हैं मगर अब कोरंगी लांडी और इस तरह कयम और कायदाबाद वाले भी इससे फ़ायदा उठाएंगे उनका बहुत वक्त बचेगा हाफिज़ जी